घुटने में कटकट की आवाज आना ना सीरियस है ना नॉर्मल है, नॉर्मल भी नहीं है। इसको जरूर आपको डॉक्टर से दिखाना चाहिए। लेकिन जैसे ओल्ड एज में कितना बार हमारे पास क्योंकि ऑस्टियोआर्थराइटिस के पेशेंट आते हैं, उनको घुटना मोड़ते हैं, कटकट की आवाज आती है, वो पूरा ठीक नहीं होती है। भले ही आप उनका दर्द ठीक हो जाएगा, उनकी तकलीफ ठीक हो जाएगी चलने फिर, लेकिन आवाज रहता है क्योंकि वो हड्डी के टुकड़े आने से होता है और वो आवाज रह जाती है। तो इसको बिल्कुल ऐसा कह देना कि ये सीरियस है तो सीरियस भी नहीं है, लेकिन नॉर्मल भी नहीं है। आपको जरूर डॉक्टर को दिखाना चाहिए, जांच कराना चाहिए। ऐसा आवाज आ रहा है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ है।